हेलो दोस्तों, यहाँ पे देखो मेरे हाथ में एक मोबाइल है। इसमें कैमरा का प्रॉब्लम है। फ्रंट कैमरा नहीं आ रहा है, बैक कैमरा तो आ रहा है लेकिन फ्रंट कैमरा यहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ पे देखो। और इसमें और एक प्रॉब्लम है, रिंगर प्रॉब्लम। इसमें किसी भी प्रकार का साउंड नहीं आ रहा है। आपको थोड़ा साउंड भी चेक करके दिखाएगा, यहाँ पे देखो। इस फ़ोन का मॉडल है रेडमी नोट 10 प्रो। आपके पास में नोट 11 हो सकता है, ठीक है ना। नोट 10 हो सकता है, रेडमी 10 हो सकता है। मॉडल से कुछ मतलब नहीं है। अगर ऐसा प्रॉब्लम होता है तो कहाँ पे काम करना चाहिए, मेरा वीडियो देखो और कैसे ठीक होगा अभी मालूम चल जाएगा आपको इस वीडियो देखने से। तो यहाँ पे देखो, साउंड में मैंने आया लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। और इसमें फ्रंट कैमरा काम नहीं कर रहा है और साउंड, रिंगर, स्पीकर कुछ भी काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो चलो दोस्तों, फटाफट मोबाइल को खोल के आपको दिखाएगा, है ना। तो एक बार खोलने से पहले दोबारा आपको चेक कराएगा। यहाँ पे देखो, बैक कैमरा आया, फ्रंट कैमरा नहीं आ रहा है, ठीक है। बैक कैमरा तो आता है लेकिन फ्रंट कैमरा नहीं आता है इसमें। और इस फ़ोन का कंडीशन थोड़ा बहुत ख़राब ही है, क्योंकि यहाँ पे देखो इसका जो बैक पैनल है सिर्फ यही ख़राब है। ये चेंज करने से हो जाएगा, है ना। 250-300 रुपये लेता होगा शायद। तो दोस्तों, मोबाइल को फटाफट खोल के देखते हैं कहाँ पे इसका फॉल्ट होता है ना। और मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूँ कि आप लोगों ने कितने भाई मेरा वीडियो देखने के बाद में सीपीयू का काम स्टार्ट किया है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बोलिए। और कितनों ने सक्सेस किया है, कितनों ने नहीं किया अभी तक। तो फटाफट मुझे कमेंट करके बोलिएगा कहाँ कहाँ आपका प्रॉब्लम हो रहा है, वो भी मुझे कमेंट करके बोलिएगा। क्योंकि आपको अपडेट होना है ना, आपको अपडेट होना है, इसलिए सीपीयू का काम करना पड़ेगा आपको। और कितना भाई स्टार्ट किया है, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बोलिए सीपीयू का काम, ठीक है। और इस तरह का प्रॉब्लम अगर होता है ना, तो आपको डायरेक्ट सीपीयू को रिबूट करना पड़ता है, क्योंकि ये सब का लाइन डायरेक्ट सीपीयू से ही आते हैं, ठीक है। तो आपको सीपीयू में ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा आगे से किसी भी फ़ोन अगर आते हैं तो। इसलिए आपको अपडेट होना भी पड़ेगा बहुत जल्दी, क्योंकि मार्केट में और काम है ही नहीं अभी। सिर्फ यही काम बचा है अभी सीपीयू का। आप लोग भी परेशान हो गया होगा, और मेरा जो कस्टमर है थोड़ा बहुत छोटा बड़ा, वो भी परेशान हो गया, क्योंकि अभी मेरे पास मतलब इतना सीपीयू का काम हो रहा है, तो छोटा मोटा काम देखने का टाइम ही नहीं मिल रहा है ना। वो लोग भी बेचारा परेशान हो रहा है, और हम अकेला आदमी ना, इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है। देखते हैं 2-4 दिन के अंदर में किसी को बैठा देगा। और ये मेरा न्यू ब्लोअर से सीपीयू को निकलेगा, और इस ब्लोअर का टेम्परेचर मैंने रखा है 370, ठीक है ना। 370 मैंने रखा है टेम्परेचर। और इसका जो एयर है, ये मैंने कितना रखा याद नहीं आ रहा है, शायद 35 ऐसा कुछ होगा शायद, लेकिन हीट रखा था मैंने 370। ये न्यू ब्लोअर का, ठीक है। तो आप लोग अपना हिसाब से रखिएगा, ठीक है ना। और आपको मैं क्या बोलूँगा, हर एक वीडियो तो है मेरा सीपीयू का, है। कैसे क्लीन करे, क्या करे, नहीं करे, बहुत सारे वीडियो मेरा बना है। आप लोग चाहे तो जाके देख सकते हैं। और ये साइड का ग्लू तो आपको इस तरह कुछ काटना पड़ता है, नहीं तो आयरन से भी निकल जाता है, जैसे आपको अच्छा लगे। ये रेगुलरली करना है काम, ठीक है ना। रेगुलर काम नहीं करेगा तो फिर
प्रॉब्लम होता है आपको, इसलिए रेगुलर काम करना पड़ेगा। हफ्ते में 2-4 करो, पुराना मदरबोर्ड में करो, ठीक है ना। और देखो सीपीयू निकालने का टाइम में आपका क्या क्या मिस्टेक हो रहा है, ये सबको फॉलो करो। हर एक चीज़ तो वीडियो में नहीं बोल सकता है ना, आपको खुद को फॉलो करना पड़ता है, खुद को देखना पड़ता है कैसे करने से अच्छा हो रहा है। ये ज़रूरी नहीं है कि हम जैसे कर रहे हैं उसी तरह ही करना पड़ेगा, सेम टू सेम। सब कोई बात नहीं है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पे देखो, जो सीपीयू के ऊपर में जो ब्लैक पेस्ट है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आयरन से इसको हम साफ करें, ठीक है ना। और बहुत डेंजर होता है ये आयरन से साफ करना, बहुत ही डेंजर होता है। अच्छा भी होता है और डेंजर भी होता है, क्योंकि आयरन में थोड़ा सा अगर खरस लग जाएगा ना, मतलब आयरन का जो बीट है उसमें अगर मान लीजिए थोड़ा सा किसी तरह का खरस लग गया है, तो फिर सीपीयू में आपका स्क्रैच लग जाएगा। जैसे इस सीपीयू में हुआ है, आपको दिखाएगा, अभी देख लेना। फिर ऐसा होने से फिर आपका आयरन का जो बीट है उसको ठीक करना पड़ेगा, नहीं तो चेंज करना पड़ेगा। सीस पेपर से हो जाता है ठीक, ठीक है ना। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सेम टू सेम मुझे कॉपी करो और काम करो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप अपना तरीक़ा से काम कर सकता है। बस इसको साफ़ करना चाहिए और कुछ नहीं है। मदरबोर्ड को साफ़ करना चाहिए और कुछ नहीं, ठीक है ना। आप लोग चाहे तो इसको ब्लेड से भी साफ़ कर सकते हो। अगर आपके पास दूसरा कोई जुगाड़ है तो उसी से कर सकते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि महंगा सामान चाहिए, अच्छा क्वालिटी का सामान चाहिए। हाँ, थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वही चाहिए आपको, ठीक है ना। आपके पास में जो टूल्स है उसी से स्टार्ट करो, ठीक। अभी बहुत सारे भाई मुझे बोल रहे हैं, भाई मीटर का वीडियो लेके आओ, मीटर का वीडियो लेके आओ। भाई उसका जो वीडियो मैं करूँ ना, वो भी टाइम नहीं है मेरे पास। तो हम कोशिश करते हैं ये ये हफ्ता में लाने के लिए, ठीक है ना। ज़्यादा लंबा वीडियो लेके नहीं आएगा, थोड़ा सा ही वीडियो लेके आएगा, 2-4 मिनट का ही होगा वीडियो, ठीक है। इसी हफ्ता में हम कोशिश करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सीपीयू में देखो किस तरह क्रॉस लग गया है, ठीक है, आपने देखा होगा। क्योंकि इसका जो बीट होता है ना, आयरन का बीट, उसमें अगर क्रॉस लग जाएगा तो आपका सीपीयू में भी क्रॉस लग जाएगा, ठीक है ना। तो हमेशा बीट को ध्यान रखो, ठीक। क्रॉस लगने से ऐसे खराब नहीं होता है। अगर ट्रक वगैरह निकल जाता है तब जगह प्रॉब्लम होता है, ठीक है ना। तो इसी तरह अगर क्रॉस लगता है थोड़ा बहुत तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। अगर ऐसे का ट्रक निकल जाएगा या तो पिन निकल जाएगा, तब जाके आपका प्रॉब्लम होगा, ठीक है। और ये रिवॉल्व करने के टाइम में मेरा जो पुराना ब्लोअर है उसी को यूज़ किया है, और ग्लू काटने के लिए भी उसी को यूज़ किया है। और आपको तो मालूम है रिवॉल्व करने का टाइम में आपको 300 हीट रखना है, उससे कम हो सके तो, अगर उससे कम भी रखो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। इतना बोलना नहीं पड़ता है, जिसको काम करना आता है ना उसको इतना बोलना नहीं पड़ता है। उसको एक बार बोलने से वो अपना हिसाब से फिर शुरू कर देता है। तो आप लोगों ने कब से ट्राई कर रहा है, और कौन-कौन भाई ने ट्राई किया है सीपीयू का काम करने के लिए, और कितनों ने सक्सेस किया है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बोलिए, ठीक है। हम चाहते हैं इस लाइन में जो भी भाई है
हर एक को काम करना आना चाहिए। आप लोग जैसे भी चाहे उसी तरह कर सकते हैं। चाहे मेरा वीडियो फॉलो करो, दूसरे का वीडियो फॉलो करो, तीसरे का वीडियो फॉलो करो, या खुद से ही करो, लेकिन करो, स्टार्ट करो। ठीक है। और कितना दिन दूसरा तीसरे का वीडियो देखेगा भाई। ठीक है ना। इसलिए अपडेट होने का कोशिश करो। तो बस इतना ही बात है और कुछ नहीं। बोलने के लिए कुछ है ही नहीं, क्योंकि बहुत सारे वीडियो है मेरा सीपीयू का ऊपर में, है ना। और ये जो बोर्ड है ना, इसको पहले ऊपर की फ्रंट कैमरा के साइड में तरफ बैठना चाहिए था। ठीक है। तो उस टाइम मेरे दिमाग में नहीं आया था, तो इसको मैं बैठा नहीं पाया उस टाइम चेक करने का टाइम में। ठीक है ना। तो अभी चेक करते हैं ऐसे ही नॉर्मली। ठीक है। क्योंकि वॉइस मैं तो बाद में देता हूँ ना, आपको सबको मालूम है। दुकान में इतना शोर रहता है कि वहाँ पे वॉइस देना मुश्किल है। देखो, आप लोगों के लिए मुझे वीडियो को थोड़ा सा एडिट करना पड़ता है। ठीक है। को भी माइक्रोस्कोप का वीडियो, को भी कैमरे का वीडियो, ये सब जोड़ना पड़ता है, वॉइस देना पड़ता है। बहुत टाइम लगता है, लेकिन आप लोग मुझे लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कुछ भी नहीं करते। चलो कोई बात नहीं है, ये नानसी भी है। तो यहाँ पे देखो, फ्रंट कैमरा आ गया। ठीक है। पहले नहीं आ रहा था, है ना, आपने देखा होगा। बैक कैमरा आ रहा था, साउंड भी नहीं आ रहा था, आपने देखा होगा। और सीपीयू रिवॉल्व करना कितना आसान है आपने देख लिया है। ठीक है। इतना मुश्किल कम नहीं है। तो पहले साउंड नहीं आ रहा था, आपने देखा होगा। आप साउंड आ गया है ना। तो दोस्तों, आज ही से स्टार्ट करना। ठीक है। और कोशिश करना एक हफ्ता के अंदर में एक तो सक्सेस करके दिखाए। मुझे कमेंट करके बोलिएगा कितने भाई ने सक्सेस किया है। ठीक है। ये उतना मुश्किल काम नहीं होता है, बहुत ही आसान होता है। थैंक यू सो मच।